ये मेन ट्रक्स है। आज मैं उसके हेडलाइट को चेंज करना है। चलो मैं आपको बताता हूँ उसके हेडलाइट को चेंज कैसे करते हैं। देखो हेडलाइट ठीक बगल में आपको छोटा सा पैनल मिलेगा, जिससे आप उसको पुल करोगे ये बाहर आ जाएगा। उसके बाद आपको हिंज के ऊपर में एक ब्रैकेट मिलेगा, उसको रिमूव कर लेना है। और हेडलाइट का दो और ब्रैकेट, दो स्क्रू, दोनों को आपको रिमूव कर लेना है। उसके बाद आपको क्या होगा, स्टेप के बगल में आपको एक और पैनल मिलेगा, उसको रिमूव करना है। उसके अंदर एक स्क्रू मिलेगा, ये स्क्रू देख रहे हो, इसको आपको लूज करके इसको बाहर निकाल लेना है। तो चलिए मैं फटाफट सारी चीज़ों को मैं बाहर निकालता हूँ। ये मेरा ब्रैकेट निकल गया, स्क्रू को लूज कर ले रहा हूँ। उसके बाद मैं हेडलाइट को बाहर निकालूंगा। जैसे हेडलाइट को बाहर निकालोगे, इसके पीछे दो आपको कनेक्टर मिलेगा, दोनों कनेक्टर को आपको रिमूव कर लेना है। रिमूव करने के बाद आप नए वाले लाइट को इंस्टॉल कर सकते हो। तो ये रहा मेरा चमचमाता हुआ लाइट। चलो मैं फटाफट इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो इस तरह से आप भी हेडलाइट को इंस्टॉल कर सकते हो। और इसी तरह टेक्निकल वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करो।